Hello and you're watching Cluttered. We're back again. Today we are going to unveil this store by the name Mahira Furniture, located at Sultanpur. This store is known for its class and also something which always keeps in vogue. As in very trendy and fashionable, everything is imported barring few objects. Largest furniture store in and around Delhi if you look at. They have a huge range right from love seats, 1.5 seats, to beds, to queen size beds, queen size bed, sofas, sectional sofas, trendy sofas, and also of course carving wala sofas bhi mil jata hai yahan pe. Saath mein aapko bata dein ki bahut bade dining table ki range hai. You get western style dining table, Scandinavian lifestyle ke sofas hai wahan pe. You get lot of European couches as well. Bahut badi variety hai. Adish Sethi is the owner of the store. We have done 2 videos already. Last videos mein humne kuch sofas cover kiye the. You can find them in the description box. Niche aapko paste karke dikhayenge. Jab bhi aap store pe visit kare, make sure you call them because they help you personally to reach out to them. And if you want to pick out something which is very extra luxurious, so I may say if it is you're looking for something which is very ultra luxurious, then this is the destination for you. I can assure you the quality and also the price, which is very competitive. Let's begin the video and explore some interesting dining tables available with him. Hello Adi ji. Kaise hain Sanjeev ji? Main theek hoon. All good sir. You're welcome back to India. Thank you so much. बहुत ट्रैवलिंग किया आपने? बहुत ट्रैवल हुआ इस बार. Right. So, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. I'm sure बहुत सारी नई चीज़ें आ गई होंगी. Right? काफ़ी दिन आप बाहर रहे एक्चुअली. मैं काफ़ी दिन बाहर रहा. कुछ एक नए प्रोडक्ट्स हम लोग शॉर्ट आउट कर रहे थे. एंड कुछ नई प्रोडक्ट्स का हमने शॉर्ट लिस्ट भी करा. ओके. अब फॉर्चुनेटली आ चुकी हैं सारी चीज़ें यहाँ पे. अच्छा, सबकी डिलीवरी हो गई. सबकी डिलीवरीज भी हो गई हैं, हमारे पास आ गया. एंड इट्स ऑन डिस्प्ले ऑल्सो. ऑलराइट, ठीक है. तो हमारे वो व्यूअर्स जो कि अभी देखना शुरू कर रहे हैं, हालांकि हम काफ़ी सीजन कर चुके हैं, स्टोर का इंट्रोडक्शन बता देते हैं फटाक से, नाम और लोकेशन. सर, द स्टोर नेम इज माहिरा एंड दिस इज लोकेटेड इन सुल्तानपुर. जी. एंड इफ समबडी वांट्स अ लैंडमार्क ओवर हियर, जस्ट दे कैन पुट सुल्तानपुर मेट्रो स्टेशन. जी. एंड इट इज जस्ट ऑन मेट्रो स्टेशन ओनली. ओके, ठीक है. वॉकेबल डिस्टेंस पे है ये. और पार्क 50 steps. और आपके पास पार्किंग की बहुत सारा स्पेस है नीचे, विच इज एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है वो. ठीक है, जिस तरह से आपके पास पार्किंग का बहुत बड़ा स्पेस है, उसी तरह से प्रोडक्ट रेंज भी आपकी बहुत बड़ी है. मैं देख पा रहा हूँ पीछे पूरा का पूरा इज लाइक अ म्यूजियम. तो आपके पास क्या क्या रेंज कवर करते हैं, क्या क्या प्रोडक्ट कवर करते हैं? सर, मेरे पास जो रेंज है दैट इज ऑफ सोफास, बेड्स, डाइनिंग, ओके, एंड वॉल यूनिट्स, एलसीडीज, wardrobes, everything what it comes in home furniture. Okay. You think of a decor, we have decor. You think of a furniture, everything you have it. Okay. You actually imported from different countries. Yeah, we have an import from different countries. Okay. So in this episode, we will see some of the dining tables available with you. Let's begin it now. Adi ji, we have done the introduction part. पिछली बार हमने शूट किया था जो. ऑल राइट, सो इंट्रोडक्शन पार्ट इज डन. तो अभी प्रोडक्ट की बारी है, क्या बताएंगे आज के एपिसोड में? सर, इस एपिसोड में हम लोग डाइनिंग शेयर कर रहे हैं अपने. ओके. जो हम लोगों के पास 6 सीटर्स हैं और 8 सीटर्स हैं. जी. तो हम उसके साथ शेयर कर रहे हैं. ओके. एंड जैसे जैसे हमारी अभी नई रेंज आई है जो, एंड दिस इज ऑल टर्किश मेड. ओके. एंड पूरा वुड एंड मार्बल एंड ऑनिक्स में हमारे पास सारी रेंज है. अच्छा. मैं आपके साथ अब वो सारी रेंज शेयर करूँगा. ठीक है. एक क्या आपने बोला कि वो ट्रेंड शुरू होता है क्या, किसी जिस तरह से फैशन इंडस्ट्री में होता है? सर, आजकल थोड़ा सा स्टोन ट्रेंड ज्यादा इन है. अच्छा. तो कस्टमर है, देर जस्ट मोर ऑफ आस्किंग फॉर अस फॉर द स्टोन टॉप. ओके. चाहे वो सेंटर टेबल्स हैं, चाहे वो डाइनिंग टेबल्स हैं. अच्छा. तो आजकल लोग थोड़ा सा स्टोन को प्रेफरेंस दे रहे हैं ड्यू टू द ब्यूटी. ओके. क्योंकि उसका एक एनहांसमेंट है स्टोन का अपने आप में. ऑलराइट, ठीक है. तो देखना शुरू करें? जी सर. चलिए बताइए कौन सा देखेंगे पहले. सर, हम इसके साथ स्टार्ट करेंगे अपना. 6 सीटर है ये हमारा एक ऑप्शन. जी. इसमें आप नीचे देखेंगे तो एक ओकवुड बेस है इसके अंदर. राइट. एंड ओकवुड बेस के साथ ऊपर ऑनिक्स टॉप है. दिस इज अ वाइट क्रिस्टल ऑनिक्स. एंड साइड में जो चेयर्स आप इसके साथ देख रहे हैं बेज कलर का, उसके ऊपर जो फैब्रिक है दैट इज माइक्रो फाइबर लेदर. ओके. दिस हैज अ लेदर कंटेंट बट नॉट लाइक अ प्योर लेदर. ओके. इट इज अ मिक्सचर.
अच्छा मिक्सचर आप कैसे कह सकते हैं 70% इज लेदर एंड रेस्ट 30% पार्ट इज सिंथेटिक अच्छा इट्स पॉसिबल टू मिक्स देम अच्छा दिस इज अ मशीन मेड लेदर बेसिकली अच्छा ओके एंड इसका लाइफ क्या होता है एक लेदराइट और माइक्रो फाइबर में इसका लाइफ अप्रोक्सीमेटली 8 टू 10 इयर्स का लाइफ है एंड फील करने में भी थोड़ा उससे ज्यादा एक हायर नोट पे अच्छा आपको एक फील आएगा ओके क्योंकि ये थोड़ा डिफरेंट अपहोल्स्ट्री है इसका और तो इसकी मेंटेनेंस भी इजी होते हैं ना वेरी इजी टू मेंटेनेंस एक घर में जो नॉर्मल हम बॉडी सोप होते हैं जो हम अपनी बॉडी पे यूज करते हैं अच्छा उससे हम इसको इजीली इसके ऊपर वाइप ऑफ कर सकते हैं ठीक है ये इसका बेस है जो कि एक यू टाइप में इसका सर बेस बना हुआ है ठीक है एंड ये ऑनिक्स टॉप है पूरे का पूरा ओके एंड जो ऑनिक्स है वो ईरानियन ऑनिक्स है इसके ऊपर अच्छा ईरानियन जनरली अफगान से आती है ऑनिक्स अफगान से आती है बट हम लोग थोड़ा सा ईरानियन ज्यादा प्रेफर करते हैं क्योंकि इसके जो अंदर हेयर लाइंस होती हैं बहुत प्रोमिनेंट बहुत अच्छे डिजाइन होते हैं अच्छा उसके जो आप क्लोजअप देंगे तो आप देख पाएंगे कि बहुत बेटर मतलब एक जो वेब बना हुआ है अंदर जी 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 वो बहुत डिफरेंट होगा एग्जैक्टली जी और डिस्प्ले के लिए हमने यहाँ पे दो चेयर्स रखे हुए हैं जी सर पूरे सेट में 6 चेयर्स ऐसे आने वाले हैं पूरे उसमें 6 चेयर्स आएंगे सर ओके उसको दो रखने का पर्पज इसलिए ताकि आपको बेस दिखाई प्रॉपर बेस दिखाई सके ठीक है तो इज इट पॉसिबल टू चेंज द चेयर्स यस सर ऑप्शन मिल जाएंगे बहुत सारे ऑप्शन है हमारे पास चेयर्स में ओके एंड जैसे भी जिसको जो कस्टमर को इसके साथ लाइकिंग होगी हम उस हिसाब से हम उसको दे सकते हैं ओके ठीक है तो इस वाले अगर की बात करें ये वाला जो पर्टिकुलर सेट है यही चेयर्स एंड ये टेबल ये 6 सीटर इसका क्या प्राइस है सर ये आफ्टर डिस्काउंट जो कस्टमर के लिए आएगा दैट वुड बी 1,35,000 रुपीज 1,35,000 रुपीज ओके ठीक है इसमें ऑलरेडी डिस्काउंट एप्लीकेबल ये ऑलरेडी डिस्काउंटेड है लास्ट जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था जो क्लैप ट्रैप पे हमारे प्राइसिंग है वो एक रेगुलर प्राइसिंग से लोअर साइड पे है ऑलराइट ठीक है वंडरफुल नेक्स्ट देखते हैं हाँ जी अगला देखते हैं नेक्स्ट चलिए सो दिस इज द सेट नंबर 2 नंबर 2 सर ऑलराइट सेकंड मॉडल है ओके जैसे भी हमने लास्ट 6 सीटर दिखाया जी अब मैं आपको ये एक 8 सीटर का मॉडल दिखा रहा हूँ ऑलराइट इसमें नीचे वुडन बेस है सर पूरे का पूरा ओके एंड ज़िगज़ैग डिजाइन है जी एंड आपको ऐसे लगेगा जैसे पार्शली एक वो पैनल्स लगाए में राइट ये सिंगल पीस है पूरा अच्छा ये पूरा पूरा सिंगल पीस अच्छा एंड इसको ये बीच में से एनग्रेव करा हुआ करके एनग्रेव करा हुआ है पूरे का पूरा और जो कलर वेरिएशन है वो शेड नेचुरल है दिस इज ऑल नेचुरल क्योंकि ओक है पूरा अच्छा ओके पूरा पूरा ओक है और ओक के ऊपर वो नेचुरल शेड्स हैं वुड के अच्छा ओक जो ओरिजिनल है वो कहाँ का वुड है बाहर का सर दिस इज बेसिकली अमेरिकन ओक अमेरिकन ओक राइट ठीक है तो ये ओक वुड है चेयर्स भी सेम मटेरियल में बनी सेम सेम ओके चेयर्स भी जो है उसके वुडन लेग्स हैं जो वो सारा ओक में आएगा ओके पूरे का पूरा एंड ऊपर आप मार्बल देखेंगे बहुत ब्यूटीफुल इटालियन स्टोन लगा हुआ है इसके ऊपर ये मल्टी कलर्ड है अच्छा इसमें बेज भी आ रहा है टोन ग्रे टोन भी आ रहा है ओके और हल्का सा आप देखेंगे एक ब्लूइश टिंच भी आ रहा है हाँ तो ये आपका बेसिक किसी भी एरिया में बहुत अच्छे तरीके हम इसको आप डेवलप कर सकते हैं जी जी एक शायद मेरे ख्याल में अपॉर्चुनिटी और देता है ये टॉप कि आप चेयर्स चाहिए तो अपने कलर्स के चेयर्स भी कलर्स की लगा ज्यादा चेयर्स भी बिल्कुल ऑप्शन मिल जाते हैं ठीक है ये आपने बताया कि ये जो स्टोन है क्या नाम बताया इसका सर ये एक इटालियन स्टोन है इसका नाम है ग्रेट ग्रेविटीन अच्छा ग्रेट ग्रेविटीन ओह ग्रेविटीन ओके कूल ठीक है और ये वाला जो पूरा 6 सीट इसका डायमेंशन बता दीजिए सर ये 7.5 फुट by 3.5 फुट का साइज है ये 8 सीटर है अच्छा विद 8 चेयर्स है हमने इधर 5 का अरेंजमेंट दिया हुआ है ऑपोजिट साइड पे 3 इसलिए नहीं लगाई कि जिससे हमारा को एक बेस का आउटलुक मिल रहा है एग्जैक्टली वो अदरवाइज वो दिखाई नहीं देगा जी सर जी सर ठीक है बट दिस कैन नॉट बी कस्टमाइज्ड क्योंकि इंपोर्टेड होते हैं ये सर टोटल पूरा इंपोर्टेड है इसमें हम लोग कुछ भी कस्टमाइज नहीं कर पाए ठीक है इसके चेयर्स भी बहुत अच्छी है हालांकि चेयर्स के ऑप्शन होते हैं बहुत सारे ऑप्शन है बट ये चेयर्स बड़े अच्छे हैं क्योंकि थोड़ा सा रिक्लाइन है जी सर कम्फर्ट के लिए बिल्कुल राइट ओके ये विद दिस चेयर 8 चेयर्स के साथ में विद दिस बेस एंड दिस टेबल ये कितने का है सर ये इन एज इट इज जो कंप्लीट सेट है इंक्लूडिंग ऑफ 8 चेयर्स 1,85,000 रुपीस का ऑल राइट ठीक है जी दूसरा देखते हैं आइए सर एंड दिस इज नंबर 3 नंबर 3 सर जी अब सर एक ये ऑप्शन है बेसिकली राउंड डाइनिंग कई कस्टमर बहुत ज्यादा लाइक करते हैं कईयों की जैसे लॉबी छोटी है या कैसा है तो उसके अंदर एक राउंड पैटर्न बहुत अच्छा जा सकता है ओके एंड इसमें भी सेम है सर नीचे ओकवुड का बेस है इसके साथ अच्छा ओकवुड का प्रॉपर पूरा सॉलिड बेस है एंड ये 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है अच्छा ये जो बेस जो है बेस जो है आप देखेंगे 4 पार्ट्स में डिवाइडेड बेस है एंड एक ब्यूटीफुल मतलब एक कहते हैं कि अच्छा है मॉडर्न लुक दे रहा है उसको जी जी एंड ऊपर अगर हम इसके स्टोन की बात करते हैं तो ये अगेन ऑनिक्स टॉप है पूरे का पूरा जो पूरा सर्कल है सिंगल पीस स्टोन है ऑनिक्स का एंड सेम अगेन ईरानियन ओके एंड दिस इज बेसिकली व्हाट इसका एक नाम है ये जो स्टोन है भामद वाइट
अच्छा एक चीज और है कि सर्कुलर जब टॉप बनाते हैं कंपेयर टू रेक्टेंगुलर, इसमें एक्चुअली थोड़ा वेस्टेज भी ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा वेस्टेज होता है। तो ये बता रहे थे आप स्टोन है, ये भी इम्पोर्टेड है? सब इम्पोर्टेड सर, ये भी सेम टर्की इम्पोर्टेड है पूरे का पूरा। ठीक है, और ये जो चेयर्स इसके साथ रखी है ये कौन से वुड में? सेम ओक वुड है सर, अमेरिकन ओक है। एंड इस चेयर का सबसे बड़ा यूएसपी क्या है कि ऊपर हैंडल इसमें क्रिएट हुआ हुआ है। अच्छा, एंड इसमें क्या होगा सर, ये फुल कवर्ड नहीं है क्योंकि पूरा फैब्रिक नहीं है कि आपका फैब्रिक ऊपर से गंदा होगा। जी, अगर हमारे थोड़ा से ऑयली हैंड्स भी हैं और हम इसको नॉर्मल वुड से भी लेते हैं तो सिर्फ ये वुड वाला पार्ट ही यूज होगा, आपका फैब्रिक तक हाथ नहीं पहुंचता। करेक्ट। अच्छा, ये वहां से जब इम्पोर्ट होता है, आपने बोला कि ये वाला पार्ट है इजी टू मेंटेन होता है, ये पॉलिश्ड होता है? पॉलिश्ड होता है सर, ये वहीं से पॉलिश्ड होकर आता है। जी सर, इसके ऊपर सिर्फ एक क्लियर कोट है और आप इसमें ग्रेन्स देखेंगे, क्लोजअप देखेंगे, आपको एक एक ग्रेन्स दिखेगा, इवन जो आप इसमें मार्क वुड मार्क्स होते हैं वो तक भी विजिबल है। राइट राइट, और ये सारे नेचुरल मार्क्स, सब नेचुरल मार्क्स हैं सर। और ये जो एक्चुअल कलर है वुड का, ये पॉलिश्ड है? दिस इज द एक्चुअल कलर, ये अनपॉलिश्ड होता है पूरा, सिर्फ एक क्लियर कोट होता है। आप देखेंगे बेस का हल्का सा कलर डिफरेंट है, चेयर्स का हल्का सा डिफरेंट है। राइट राइट, रीजन बीइंग ऑल नेचुरल। अच्छा, ये सारा नेचुरल होता है, इसमें हम कलर मैच नहीं कर पाते। ठीक है, उसको किसी तरह से कलर पॉलिश नहीं किया गया। जी सर, इसमें कितने चेयर्स आते हैं सर? इसमें 6 चेयर्स आती हैं, हमने 5 का अरेंजमेंट दिया हुआ, एक इसलिए नहीं दी अगेन कि बेस का आउटलुक देने के लिए। राइट राइट, इसका एक बार मुझे बस डायमीटर बता दीजिए सर। जो इसका डायमीटर है दैट इज 4.5 by 4.5, ओके, 4.5.5 ऐसे इसको 4.5 feet का होगा। और ये जो स्पेस है इसको रखने के लिए जनरली कितने स्पेस की जरूरत होती है डाइनिंग टेबल? अगर हम इसके पर्टिकुलर इसी पीस की हम बात करते हैं तो इसके लिए जो एरिया चाहिए होगा दैट वुड बी 8x8। अच्छा, मिनिमम 8 feet का चाहिए, और थोड़ा सा स्पेस टू मूव अराउंड। जी ओके, हम अगर हायर साइड पे बात करें तो 9 feet by 9 feet। अच्छा ठीक है, ये कितने का है पूरा सर? ये आफ्टर डिस्काउंट 1,70,000 का। 1,70,000 का, ठीक है। ये पूरे के पूरे ऐसे ही रेडी आते हैं? बिल्कुल सर, ऐसे किसी तरह की असेंबली नहीं होती है? कोई असेंबली नहीं है सर, पूरे का पूरा सिर्फ टॉप रखना है बेस के ऊपर एंड इट्स रेडी टू यूज। ओके, और जब आप इसको भेजते हैं तो आप ऐसे ही भेजते हैं सर? नहीं, उसको हम 2 parts में डिसमेंटल करते हैं, टॉप एंड बॉटम अलग अलग जाएगा वो। ओके ठीक है, एंड ऑफ द वीडियो हम लोग एक बार पैकिंग की भी बात कर लेंगे इसकी, अगला देखते हैं। आइए सर। ठीक है, दिस इज नंबर 4। ये जो है ना, इसमें बेस और टॉप मैं देख रहा हूँ फॉर द फर्स्ट टाइम कि वो एक ही है ऊपर से नीचे तक। ये पूरे का पूरा ना मार्बल है, ये पूरा मार्बल, मार्बल का उसमें नीचे जो उसका बेस है वो भी मार्बल है एंड टॉप है वो भी मार्बल में। ओके, तो ये पूरे का पूरा मार्बल है जी। एंड जो स्टोन है दिस इज ऑल इटालियन स्टोन, पूरा इटालियन इम्पोर्टेड पीस है ये वाला जी। एंड सॉलिड, नीचे जो बेस है वो भी पूरा सॉलिड है, टॉप भी पूरा सॉलिड मार्बल का ही है। अच्छा, ये पूरा अंदर हॉलो नहीं है? पूरा अंदर से सर हॉलो है जी, बट जो आउटर पार्ट है जो टॉप है वही है, क्योंकि अंदर तो वो पूरा फिल्ड अप हो ही नहीं सकता स्टोन के चक्कर। राइट राइट, अदरवाइज बहुत वेट, बहुत वेट हो जाएगा, यू कैन नॉट कैरी इट। ठीक बात है। और ये वन पीस है पूरा नीचे पर, मतलब जॉइंट है इसमें सर? वो 4 pieces में है, बट वो प्रॉपर उसके जॉइंटेड पैटर्न्ड है। हाँ, आपको पता नहीं चलेगा कि वो जॉइंट है उसके अंदर, देखिए ना उसमें एक टेक्सचर है जो फॉलो थ्रू आउट जा रहा है, वो उन्होंने ग्रेन्स मैच करे हुए हैं। जी जी, क्लोजअप देंगे तो उसमें आपको दिखेगा उन्होंने ग्रेन्स को ना ग्रेन्स के साथ मैच करा। हाँ, दैट्स द ब्यूटी। हां ओके, यही फर्क होता है आई थिंक मेरे ख्याल से, जो जो चीजों को अल्ट्रा लग्जरी बनाता है डिजाइनर, इसीलिए होते हैं वो। अदरवाइज अगर वैसे आप देखें तो कोई ग्रेन्स को मैच नहीं करता, ऐसे ही चिपका देते हैं। ठीक बात है। सेम विद दिस टॉप, ये पूरा वन पीस है पूरा? ये ग्रूव स्टोन होता है वो इतना ही मोटा होता है, दैट इज अप्रोक्सीमेटली 19 mm to 20 mm। ओके, बाकी ये सारा मोल्डिंग होता है, ये नीचे पेस्टिंग्स होती हैं। अच्छा, ये पेस्टिंग, ये नीचे जो आप देख रहे हैं इतना मोटा स्टोन का सिर्फ यही विड्थ होता है। राइट, ये नीचे पेस्टिंग है। ओ, हम इसको मोल्डिंग बोलते हैं अपने इंडियन उसमें, मोल्डिंग है इसके साइड। ऑलराइट, और इसमें जो ग्लेज है वो भी कंपेयर टू अदर स्टोन्स वैसे ही है? बिल्कुल सर, बिल्कुल। आई कैन सी द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, बहुत ग्लेज है, बहुत ग्लेज है सर। ओके, इज इट इजी टू मेंटेन? वेरी इजी। अच्छा, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, आप इसके ऊपर चाय करी कुछ भी गिरे ड्रॉप नहीं करेगा ये। अच्छा, क्योंकि स्टेन्स भी नहीं है ये पूरा। ओके, और जो हमने पहले देखे थे वहाँ पे व्हाइट वाले, जितने भी हमारे स्टेन का प्रॉब्लम स्टोन्स हैं, जितने भी वो सारे के सारे कोटेड है। ऑलराइट, बहुत अच्छा पीस है ये भी, और क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा पैटर्न है, डिजाइन है, इसीलिए शायद मेरे ख्याल में चेयर्स थोड़े प्लेन रखे, प्लेन रखे हुए। एंड चेयर्स का भी इसमें हमने प्लेन में भी 2 options दी हैं। अच्छा, वन विद अ डार्कर टोन एंड वन विद अ लाइटर टोन। ओके, सो दिस इज द लाइट वन एंड दैट्स द डार्क वन। बिल्कुल सर, एंड इसमें जैसे जैसे कस्टमर को जो भी
भी लाइकिंग है अकॉर्डिंग टू देयर इंटीरियर, वो उसके अकॉर्डिंगली वो वैसे कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, ऑल राइट। ये वाला जो मैं देख रहा हूँ ये अपोल्स्ट्री बता दीजिए मुझे सर, इसकी क्या जो अपोल्स्ट्री है ये वाला जो है ये सारा का सारा स्वेड है जो लाइटर टोन है जी, एंड जो वो आप डार्क ब्राउन वाला देख रहे हैं जी वो सारे का सारा माइक्रोफाइबर है। अच्छा जी, इसमें लाइफ माइक्रोफाइबर की भी अच्छी खासी होती है, 8 to 10 years बेसिक। अच्छा मिनिमम, ओके ठीक है, और इनकी भी सेम मेंटेनेंस का वही होता है। Exactly, और आपने लास्ट टाइम बताया था कि आपके पास भी कुछ लोग हैं जो कि इसकी क्लीनिंग के लिए आ जाते हैं। हाँ, वो मेरे पास हैं ऑप्शंस, वो अगर आप कोई भी कस्टमर हमें कहेगा तो हम लोग वो प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, और क्रिएटिव इनपुट दे दीजिए मुझे कि कौन से एरियाज में आपको लगता है कि जहाँ पे कि थोड़ी टॉल चेयर्स रखनी चाहिए, कौन से एरियाज में थोड़ी शॉर्ट चेयर्स रखनी चाहिए। सर देखिए, अगर हम लोगों का जो स्पेस है वो बहुत ज्यादा छोटा स्पेस है और हम लोग उसको फिलअप कर रहे हैं जी, तो आई प्रेफर कि आप छोटी चेयर्स डालिए। ओके, एक मूविंग स्पेस ज्यादा है आपके घर में, बहुत खुला एरिया है, एंड जस्ट फॉर द यूज आपने एक डाइनिंग डाला हुआ है तो वी विल प्रेफर कि आप बड़ी चेयर्स डालें। ओके, रीजन बीइंग अगर छोटे एरिया में हम बड़ी चेयर्स डालते हैं वो पैक्ड अप लगेगा, राइट, और बड़े एरिया में बड़ी चेयर्स डालेंगे तो वो थोड़ा सा एक लूज अप एरिया, वो एक फ्री स्पेस मिलता है चलने के लिए। करेक्ट, तो बेटर रहेगा कि जितना खुला एरिया हो घर में उतना फ्रीडम लगता है उसमें। राइट राइट, ठीक बात है, और जितना हाइट रहता है वो उतना, मतलब कहने का आपका ये है आपका आई ब्रेकर क्रिएट करता है, वो एक आई ब्रेक क्रिएट करता है। राइट राइट, ठीक है। वैसे जो शॉर्ट हाइटेड होती है जैसे फॉर एग्जांपल दिस चेयर, कंफर्ट में ये वैसे होते हैं जैसे कि सेम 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 सर, कोई भी फर्क नहीं है कंफर्ट में। ठीक है, कूल। अब इसमें एक कंफ्यूजन होगा मुझे कि ये टेबल विद दिस चेयर एंड दिस टेबल विद दिस चेयर अलग अलग प्राइस है? सेम प्राइस है सर दोनों का। ओके, जैसे कि हमने ऑप्शन दी हुई है दोनों। अच्छा, कितने का होगा ये सर? ये 1,20,000 का है आफ्टर डिस्काउंट इंक्लूसिव ऑफ 6 चेयर्स। अच्छा ठीक है, आप ये चेयर चूज कर सकते हैं या वो वाली चेयर ले सकते हैं, 1,20,000। ठीक है, वी गो टू द नेक्स्ट वन नाउ। ऑलराइट, तो सर दिस इज नंबर 5 सर। कौन सा बताएंगे सर? एक ये एक ऑप्शन है हमारे पास, अभी हमने मार्बल में बहुत सारे दिखाए जी, और अभी आपने कहा मार्बल जैसे ट्रेंड में चल रहा है, राइट राइट, तो अब हम एक वुडन टॉप में आ गए। अच्छा, दिस इज अ वुडन टॉप एंड इसके ऊपर ये सारा विनियर पेस्टेड है। ओके, और उसके ऊपर पॉलिश हुआ हुआ है। अच्छा, जो ये विनियर है दिस इज एबनी विनियर। ओके, एबनी वुड होता है, जो एबनी वुड होता है उसी का विनियर है। अच्छा, तो ये विनियर का ऊपर पैटर्न क्रिएट करा हुआ है, आप देखेंगे विनियर पूरा का पूरा हमने विनियर पेस्ट करके इसके ऊपर पॉलिएस्टर पॉलिश करी हुई है जी जी, जिससे विनियर सिक्योर हो जाता है इसके ऊपर। एंड आप नीचे बेस देखेंगे इसका, बहुत क्लासी बेस है। देखिए नीचे से एक आपको पैटर्न ऐसे दिखेगा जैसे जाली कटिंग होती है, राइट राइट, वो पूरे का पूरा एंड टायर्ड शेप में है पूरा। एग्जैक्टली, जैसे कोई कोई इंडस्ट्रियल यूनिट का कुछ ऐसा जैसे होता है ना, बेसिकली इट्स लाइक द मैजिकल वर्ल्ड है ना जी जी जी। एंड नीचे आप देखेंगे रोज गोल्ड का पूरा प्लेट है जी, स्टील प्लेट है, बेस पे बॉटम पे। कूल, ये पूरा मशीन वर्क होता है? ये मशीन वर्क होता है। अच्छा, ये सारा मशीन वर्क है। ओके, ये मेटल और वुड का कॉम्बिनेशन है, एंड आप इसको मॉडर्न उसमें भी डाल सकते हैं, और अगर किसी का क्लासिकल टोन है का उसमें भी ये जलप हो सकता है। ओके, आइदर द वे कहीं पे भी आप इसको पुट अप कर सकते हैं अपने। जी जी, अजी जी, इसमें जो बेस है ना नीचे वो भी रोज गोल्ड में एसएस का है, रोज गोल्ड में स्टील है सर। अच्छा, वो स्टील है पूरा। ठीक है, तो ये काफी हैवी होगा फिर तो? थोड़ा सा हैवी है। अच्छा, थोड़ा सा हैवी है। और इसमें टोटल 4 व्हील्स हैं बेसिकली, 4 इस तरह से, 2 और ये इधर। बहुत ही अच्छा है, वेरी एलिगेंट, और ये भी एक ऐसा कलर है जो मेरे ख्याल से हर तरह के घर में मर्ज हो जाएगा। बिल्कुल सर, करेक्ट। एंड इसके साथ हमने सर चेयर्स दी हुई है वुडन, सेम अगेन 5 का अरेंजमेंट है। अच्छा, बेस की ब्यूटी बहुत डिफरेंट है, तो आगे से हम उसको दिखाने के लिए बता सकें कि कैसा कैसा आउटलुक है उसमें। ठीक बात है। ओके, और ये क्योंकि इसमें लाइंस जो है वो इस तरह से हैं, मतलब मैं कहूँ इनको हॉरिजॉन्टल लाइंस नहीं है, वर्टिकल लाइंस हैं जी सर, तो ये और ज्यादा लंबा लग रहा है, और ज्यादा लंबा लेंथ ज्यादा लग रही है इसकी, बट जो इसका साइज है वो 7.5x 3.5 का ही साइज है। हाँ, ये कर्व है हल्का सा। अच्छा, आप देखेंगे मिडिल पार्ट में से थोड़ा सा ज्यादा ब्रॉड है जी, एंड आउटर पार्ट पे अगर हम यहाँ आते आते देखते हैं तो ये थोड़ा सा छोटा हो जाता है। ओके, ये इस पार्ट पे अराउंड 3 फुट का, 3 फुट का है। ओके, बीच में ये 3.5 फुट का। ऑल राइट, ये जो पैटर्न क्रिएट किया है बेसिकली जो बीच में से है और दोनों साइड से स्लीक है, ये यूटिलिटी पर्पस से है कि स्टाइल के पर्पस से? स्टाइल के पर्पस से। अच्छा, ओके, स्टाइल के पर्पस से ये क्रिएट हुआ है। ऑल राइट, बट इसमें एज पर इन टर्म्स ऑफ यूटिलिटी कोई फर्क नहीं पड़ता। ओके ठीक है, इसकी जो चेयर्स हैं ये आपने इसके साथ दिए ऑप्शन, इसके अलावा भी ऑप्शन मिल जाएगा, इसके अलावा भी मिल जाएगा ऑप्शन। ठीक है, विद दिस चेयर अगर इसके साथ ही लेते हैं तो ये कितने का है सर? ये इन चेयर्स के साथ अगर हम पूरा कंबाइंड सेट देते हैं तो 2,15,000 का। ये 8 सीटर पूरा, 8 सीटर सर, इंक्लूसिव ऑफ 8 चेयर्स।
ऑल राइट ठीक है, अदरवाइज चेयर के ऑप्शंस मिल जाते हैं हमारे पास, वंस अगेन आई जस्ट रिमाइंड मेरे व्यूअर्स को बता दूं कि बिकॉज ये इम्पोर्टेड है दिस कैन नॉट बी कस्टमाइज्ड, है ना, कस्टमाइज्ड नहीं, नीदर द चेयर्स कैन बी कस्टमाइज्ड, नथिंग सर नथिंग, बट चेयर्स का बहुत सारा कलेक्शन है आपके पास, बहुत कलेक्शन है सर, बहुत वास्ट कलेक्शन है, अराउंड अगर हम चेयर्स की बात करें मोर देन 40-45 मॉडल्स अभी डिस्प्ले में ही है हमारे पास। अच्छा, उनके भी सारे जितने वेरिएंट्स हैं उनमें 4-6 जितना चाहिए उतना मिल जाता है सर, उतने मिल जाएंगे, ठीक है, वी गो टू द नेक्स्ट, चलिए, सो दिस इज नंबर 6, नंबर 6 जी सर, एक ये ऑप्शन है, आप ये देखेंगे कि स्टोन है ऊपर जी, एंड बहुत क्लासी स्टोन है, आपको ऐसा लगेगा टाइगर प्रिंट है, राइट राइट, पूरे का पूरा जी, बट ये नेचुरल स्टोन है पूरा, ओके, एंड नीचे इसके नीचे हमने एक सिलेंड्रिकल दो बेसेस दिए हैं, दो बेस के ऑप्शन है, अगेन वो ओक वुड है, अच्छा, पूरे का पूरा, एंड ओक वुड के साथ एक पैटर्न डिजाइन है, बीच में से कट डिजाइन बनाया हुआ है जिसमें से हम सी थ्रू पूरा देख सकते हैं जी, पूरे का पूरा, राइट, एंड ऊपर जो है वो प्रॉपर स्टोन है, इटालियन स्टोन हमने दिया हुआ है, ठीक है सर, मुझे एक चीज सर इसके बारे में पहले पूछना था कि इसमें मैं देख पा रहा हूँ नीचे कुछ स्टील भी है ऐसे, इसके वो क्या है सर, वो एक जस्ट एक एलिमेंट दिया हुआ है उसके ऊपर, ओके, क्रिएशन दी हुई है, ऑलराइट, दिखाने के लिए कि उसके एक स्ट्रेंथ क्रिएशन है, अच्छा, दूसरा ये मैं जानना चाह रहा था कि क्योंकि इसमें कर्व है, रियल वुड है ये, तो कर्व को बनाने में बड़ा ऐसे लेंथी प्रोसेस होता है वक्त यहाँ पे ना, डिफिकल्ट प्रोसेस होता होगा, जी जी सर, ठीक है, यू आर सेइंग समथिंग अबाउट दिस स्टोन, ये बताइए सर, मैं स्टोन का आपके लिए बता रहा था, ये इटालियन इम्पोर्टेड स्टोन है, एंड आप इसमें देखेंगे 4 अलग अलग कलर्स हैं, ब्लैक भी प्रोमिनेंटली है, व्हाइट भी है, ब्राउन भी है, एंड गोल्डनेस टिंच भी है, तो आपको एक पूरा प्रॉपर ऐसे लगेगा जैसे एक टाइगर प्रिंट क्रिएट हुआ, एग्जैक्टली, बहुत अच्छा जेलअप करता है किसी भी इंटीरियर टोन में, एंड आप इसको बेज इंटीरियर में डालिए, ब्राउन इंटीरियर में डालिए, येलो में डालिए, ग्रे में डालिए, व्हाटएवर कलर, ये किसी में भी मर्ज हो जाएगा क्योंकि डिफरेंट कलर्स हैं इसके, एग्जैक्टली, बहुत ही प्यारा टेबल है ये भी, और इसके बेस बहुत स्ट्रॉन्ग है, सॉलिड है काफी, क्योंकि ये वेट होता होगा इनका, अच्छा खासा वेट है सर, सॉलिड पूरा, पूरे का पूरा लॉग है वो नीचे, और लॉग को ही अंदर से हॉलो करा हुआ उन्होंने, अच्छा, इसको लगाया और वो साइड में फिर उसकी प्लाई निकाल के उसको बेंड करा हुआ, ओके, वेरी लेंथी प्रोसेस है, ठीक है, और ये अब बात करते हैं इसकी चेयर्स की, ये ऑप्शनल चेयर्स है हमारे पास, ऑप्शनल है सर, okay. इसमें आपको चेयर्स के और भी ऑप्शन मिल जाएंगे, okay. जैसे आपको चाहिए होंगे, फॉर एग्जांपल दिस वन अभी दिख रही है, ये भी, ये ग्रे भी ले सकते हैं इसके साथ, एंड दूसरा ग्रे भी ले सकते हैं अगर हमारे पास जो ऑप्शन है उसमें, ओके, अगर किसी को येलो चाहिए तो आप वो कस्टमाइज करके बना सकते हैं, बिकॉज येलो सर वो ट्राई हम कर सकते हैं, अच्छा, बट नॉट, वी कैन नॉट कमिट, वी कैन ट्राई, ठीक है, ऑल राइट, बट इसके साथ भी ये बहुत अच्छा लिख रहा है जी सर, बाकी आपने बताया था अभी कि आपके पास 40-50 ऑप्शंस ऑलरेडी हैं चेयर्स के, एट द स्पॉट वी हैव द ओके, वी हैव ऑलरेडी, ठीक है, दिस अगेन कैन नॉट बी कस्टमाइज बिकॉज इम्पोर्टेड है ये पूरा, तो इसके लिए मुझे इसका सिर्फ वो बता दीजिए स्पेस कितना है, डायमीटर मेजरमेंट है, दैट इज 6 feet by 3.25, अच्छा, इसका जो मेजरमेंट है वो है 6 feet by 3.25, ऑलराइट, ठीक है, और ये वाले चेयर्स के साथ में जो कि इसका पॉलिस्ट्री बता दीजिए मुझे, जो सर ये अगेन माइक्रोफाइबर है, ओके, एंड आगे इसके ऊपर डायमंड कटिंग हुई भी है, ठीक है, सेंटर के ऊपर आप देखेंगे तो डायमंड कटिंग है, राइट राइट, यहाँ पे जो है ये जो सर मिडिल में है, राइट राइट, और ये देख रहा हूँ मैं पूरा वन पीस वुड का है ये पूरा, एक ही लॉग में है ये भी, बेंड प्लाई है पूरी की पूरी, पूरा वन पीस होता है, वो पूरा को पूरा उसको वन पीस में करा हुआ है, अच्छा, इम्पोर्टेड फर्नीचर्स में एक चीज है सर, मैं देखता हूँ कि जॉइंट्स पता नहीं चलते आपको, हाँ, हाँ, क्या देखते हैं जॉइंट्स को बहुत अच्छे तरीके से मर्ज करते हैं, ये जो डिटेलिंग का काम है ना ये बेसिकली आई थिंक बहुत इम्पोर्टेंट होता है, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, विद दिस चेयर पूरा 6 seater का, ये कितने का सेट है, 130,000, अच्छा, दिस इज प्रीटी रीजनेबल, काफी सही है ये, ठीक है, अब एक वो देख लेते हैं जो हम लोगों का फेवरेट है, फेवरेट तो ऐसे सारे होते हैं, बट वेरी क्लोज टू अस, वील गो देयर, चलिए, एंड द नंबर 7, 6, नंबर 7, ठीक है, आर फेवरेट है, योर फेवरेट सर, सबका ये सबसे हमारे कहते हैं कि शो स्टॉपर है, अच्छा, बेसिकली अगर हम इसको कहें, करेक्ट, ये एक सर डाइनिंग है हमारे पास, दिस इज अ वुड बेस्ड डाइनिंग, ओके, टोटल वुड बेस्ड डाइनिंग है जी, एंड 4-legged है, और ट्रेडिशनल जिसको हम कहते हैं एक क्लासिकल मॉडल है हमारा, जी जी, एंड आप आउटर लेग्स पे देखेंगे तो एक गोल्डन वर्क दिख रहा है जी, एंड दिस गोल्डन वर्क इज बेसिकली गोल्डन लीफिंग, अच्छा, जो ये पॉलिश नहीं है, नॉर्मल पॉलिश नहीं है सर, ये सारा लीफ वर्क है, ओके, इफ यू अलाउ मी आई वांट टू गो क्लोज, आप एक बार क्लोज से दिखा देते हैं, ओके, और मुझे बता दीजिए कि ये लीफिंग में मेरे व्यूअर्स को, आई अंडरस्टैंड दिस, लेकिन उनको भी एक बार बता दें कि लीफिंग का प्रोसेस इज डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल पॉलिश, नॉर्मल पॉलिश सर, इसके ऊपर सर ये एक्चुअल गोल्ड लीफ लगता है, अच्छा, एंड उसके बाद इसको पॉलिश के अंदर सिक्योर करा जाता है पूरा, ओह ओके,
इसीलिए इसमें देखिए एक टेक्सचर है इसके अंदर, क्रिएट हो जाता है वो, राइट। इसमें हीटिंग प्रोसेस भी है, पॉलिश प्रोसेस भी है, अच्छा, एंड पेस्टिंग प्रोसेस भी है, अच्छा। इसमें तीन प्रोसेस अलग अलग चलते हैं लीफिंग में। ओके, और ये जो टेक्सचर है ये क्रिएट किया गया है इसमें जो है ना, थोड़ा सा एंटीक फिनिश, ये थोड़ा सा नीचे वो कहते हैं टेक्सचर, क्रिएटेड टेक्सचर है वो, ठीक है। और ये सब में है पूरा, सब में, सब में, सब में, इंक्लूडिंग लेग, सारी लेग्स पे। एंड आप अगर चेयर्स में ऊपर भी देखेंगे जो क्राउन क्रिएट हुआ है चेयर्स पे, उसके ऊपर भी ये सेम चीज है। अच्छा, करेक्ट, परफेक्ट। तो ये कौन सा वुड है जिसके ऊपर, दिस इज अगेन सॉलिड वुड एंड ये टर्किश इम्पोर्ट पीस है पूरे का पूरा जी। एंड वहीं का जो एक बेसिक स्टीम बीच वुड मैंने आपको कल भी बताया था, राइट राइट, तो ये सेम सोफास का ही वो स्टीम बीच है। ओके, एंड उसी को काव करा हुआ है। अच्छा, ये पूरा का पूरा हैंड काव होता है ये, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब हम लोग सोचते थे कि हमारे यहाँ की कार्विंग अच्छी होती है, बट लुक एट दिस, ये एक अलग चीज है सर, ये एक अलग चीज। ओके, आई विल नॉट डिस्प्यूट दैट, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि वर्कमैनशिप कहीं भी अच्छी हो सकती बिल्कुल, है ना, बिल्कुल। दिस इज वेरी एलिगेंट ओरिएंटल लेग्स हैं इसकी। एक चीज है इसमें, अब जो ग्लास जो टेबल का टॉप है उसके बारे में मुझे बता दीजिए। सर देखिए, जो टॉप है उसके ऊपर ये व्हाइट पॉलिश है, पीयू व्हाइट हाई ग्लॉस पॉलिश है। अच्छा, टॉप के ऊपर। ओके, और आप अगर टॉप से एक शूट देंगे उसको एक, तो आप देखेंगे बहुत क्लियर पॉलिश है। अच्छा, बहुत एक्स्ट्रा क्लियर है। ऑल राइट, ऊपर जो सीलिंग लाइट्स हैं उसकी भी इम्प्रेशन दिखेगा। एग्जैक्टली, वो थोड़ा रिफ्लेक्ट हो रहा है जी सर। ठीक है, रिफ्लेक्शन अच्छा आ रहा है लाइट का, वो थोड़ा मेरा फ्लिकर भी कर रहा है कैमरा। जी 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 जी, एक नया कॉन्सेप्ट भी है इसमें बिल्कुल सर, कि फोर चेयर्स हैं, 1 2 3 4, और साथ में एक बेंच है। एक बेंच है सर। ओके, ये इन है आजकल, आजकल थोड़ा सा ट्रेंड में है ये वाला, अपकमिंग ट्रेंड है ये वाला। जी जी, बेंच के साथ में जी सर। जनरली ये सॉलिड वुड में आता था कि लोग एक बेंच में देते थे और दो फोर चेयर्स होते थे, सॉरी चार चेयर्स। ये अभी ये हाई एंड में भी आ गया, ये हाई एंड में भी आ गया सर। और ये दो चेयर्स हैं जिनकी जो फैब्रिक है ना वो टेक्सचर भी डिफरेंट है, दिस वन एंड दो मास्टर चेयर्स होगी। अच्छा, जो बेंच है और जो सिंगल सिंगल चेयर्स हैं उनका एक सेम टेक्सचर कपड़ा, वो जो फैब्रिक है वो सेम हो गया। अच्छा, वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट, ये बहुत ही प्यारा पीस है। और ये पूरा का पूरा चारों तरफ इसमें कार्विंग है, मैं देख पा रहा हूँ सारी तरफ है ना, ऑल फोर साइड चारों तरफ से इसमें कार्विंग है। और ये बेंच वैसे ओरिजिनली तो इंट्रोड्यूस ऐसे हुआ था कि जहाँ पे स्पेस कम होता है तो आप बेंच को अंदर करते हैं, बट इफ यू आर बाइंग दिस प्लीज डोंट डू दैट बिकॉज वेरी ब्यूटीफुल। इसका मेन यूएसपी वही है कि इसका बेंच है जो। ओके, मैं आई थिंक आई एम गेटिंग लिटिल ग्रीडी, मुझे लगता है कि बेंच अगर आपको एक्स्ट्रा सीटिंग के लिए भी कहीं चाहिए, एक ऐसा ब्यूटीफुल पीस है कि आप अपने किसी भी फर्नीचर के साथ, फॉर एग्जांपल योर लिविंग रूम, ड्राइंग रूम, एनीवेयर सर, आप इसको उठा के ले जा सकते हैं और यू कैन यूज इट विद द अदर फर्नीचर आल्सो। ओके, मे बी आई लाइक दिस सो मच, तो मुझे लगता है कि ये सारा ऐसे इस्तेमाल हो सकता है। बिल्कुल सर। ऑलराइट, कूल सर, हाउ मच इज दिस फॉर? सर ये वाला जो मॉडल है ये हम लोगों ने जो क्लैटरैप के हमारे कस्टमर्स हैं उनके लिए स्पेशल प्राइस है इसका, 1,45,000 रुपीज। ओके, इंक्लूडिंग ऑफ वन बेंच एंड फोर चेयर्स। ऑलराइट, ठीक है। और ये एक बार मैं क्लोज लुक दिखा रहा हूँ ताकि आप पॉलिश दिख जाए। 1,45,000 रुपीज इज द प्राइस। नाउ टाइम टू टेल यू कि किस तरह से इनको ऑर्डर प्लेस करना है। सर अब आप बता दीजिए मुझे कि हाउ टू प्लेस एन ऑर्डर। सर आप ऑर्डर आपने जैसे अगर हमारे को देना है आप व्हाट्सएप पे हमसे पिक्चर्स शेयर करवा सकते हैं जी, हम लोग वो कर देंगे आपको पिक्चर्स वगैरह जो भी हैं शेयर। ओके, एंड जैसे भी आपका ऑर्डर है अगर आप आना चाहते हैं स्टोर विजिट करना चाहते हैं एनी टाइम मोस्ट वेलकम, विल बी वेरी हैप्पी इफ यू आर विजिटिंग आवर स्टोर बिकॉज ओवर हियर वी कैन More briefly explain our customers right. कि क्या product है, क्या उसका USP है, क्या usability है, क्या है, हम उसको जी. बहुत detail में समझा सकते हैं। Okay, ठीक बात है जी। And जो payment terms है sir हमारी any mode of payment cash, check, credit card, bank transfer, okay. ATM, whatever, ठीक है। And the material would be delivered after 100% of payment, okay. And the guarantee, basic warranty is 2 years for every product. Okay. And after sales, you say if somebody wants some kind of a after sales service, we have a network all over India. ठीक है। We can deliver also and we can do after sales also. ठीक है। इसमें जो आपने price बताया उसमें GST लगेगा, transportation charges लगेगा। वो सर separate है सर। और कुछ pieces, for example this gold one, इनकी थोड़ी extra packaging, extra packing होती है इनकी। सर हम इसकी packaging include करके देंगे इसी price के अंदर। अच्छा, वो including है? For anything else. Okay. कुछ ओह लवली, क्योंकि मुझे लगता है ऐसे ऐसे पीसेस की जो पैकिंग चार्जेस होते हैं वो अपने आप में 6,000 से 7,000-8,000 हो जाते हैं, राइट सर, बट हम लोग वो इंक्लूडेड देंगे आपको। ओके, वो उसमें इंक्लूडिंग रहता है, ठीक है। और असेंबली की इसमें जरूरत नहीं है, ये ऐसे कैसे ही डिलीवर हो जाते हैं। ओके, और जो लोग बल्क में करना चाहते हैं, बिकॉज लास्ट टाइम यू प्रपोज्ड अस कि अगर कोई ऐसी अगर कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और इम्पोर्टेड फर्नीचर आपसे ले सकते हैं वो, तो इसके आपके पास कई सारे पीसेस मिल जाएंगे।
हाँ सर, मेरे पास सबका स्टॉक है, अच्छा जो अगर हमारे साथ बल्क में डील करेगा उनके एक जो प्राइसिंग है वो दैट वुड बी सेपरेट। ओके, और अगर जैसे फॉर एग्जांपल दिस गोल्ड वाला मैंने देख रहा था कि कोई अभी एक पीस बिका है तो एक या दो पीस ही बाकी हैं अभी, जी, जी, जी। इसको दोबारा से भी मंगाया जा सकता है? हाँ, आ सकता है सर ऑन ऑर्डर। अच्छा, दैट वी हैव टू वेट फॉर अराउंड 1.5 to 2 months। ओके ठीक है, वो मिल जाएगा। ठीक है, प्लेजर टॉकिंग टू यू वंस अगेन। कुछ और क्वेरी रहेगी तो दे कैन ऑलवेज शूट इट टू यू। आपका नंबर हमने फ्लैश कर दिया ऑलरेडी ऑन स्क्रीन। थैंक्स अ लॉट फॉर टॉकिंग टू अस। थैंक यू।